शरीर को चट्टियां भी लगनी ही हैं, अंत तक मरम्मत होती रहेगी। क्या कहा? इस शरीर की अंत तक मरम्मत होती रहेगी, क्योंकि अक्सर करके ज्ञान में आने के बाद, बाप का बनने के बाद ये अंदर से ये प्रश्न पैदा होता है कि हम बाप के बन गए तो हमको शरीर का कर्म भोग क्यों आता है, और ये ज्यादा क्यों आने लगा? पहले कम आता था और अब जास्ती आने लगा। तो बाप मुरली में जवाब देते हैं, बच्चे बाप जब आते हैं तो ऐसा ज्ञान इंजेक्शन, ऐसा इंजेक्शन लगाते हैं कि जन्म जन्मांतर की बीमारी बाहर निकल पड़ती, कोई ताकत नहीं रही है। ताकत न होने के कारण कमजोर आदमी दुख भोगते। दुख भोगने का कारण क्या बताया? कुछ न कुछ आत्मा की कमजोरी है जिसके कारण दुख भोगते हैं। माया कमजोरों को बहुत दुख देगी। माया किसको दुख देती है? जो कमजोर होते हैं उनको बहुत दुख देगी। हम भारतवासियों को बरोबर माया ने बहुत कमजोर किया, यही बात भूल जाते हैं। हमको कमजोर किसने किया? जन्म जन्मांतर माया। माया रावण। माया रावण आता कहाँ से है? हाँ, जो विदेशी आत्माएं हैं, विदेशी धर्म हैं, विदेशी धर्म पिताएं हैं, वो अपनी विदेशी संस्कृति फैलाते हैं, उसके संग के रंग में हम आते हैं, वहीं से हमारा मन बुद्धि चेंज हो जाता है। तो हम भारतवासियों को बरोबर माया ने बहुत कमजोर किया। क्यों? विदेशियों को क्यों नहीं कमजोर किया इतना? क्यों? वो तो माया तो है ही विदेशी। अपने देशवासियों को क्यों इतना कमजोर करेगी? तो माया भी हाँ कमजोर बनाती है, बहुत दुख देगी। हम बहुत ताकत वाले थे, फिर माया ने कमजोर बना दिया, अब फिर हम उन पर जीत पाते हैं। तो माया दुश्मन भी हमारी बनती जरूर है। तो माया ने भारतवासियों को बहुत कमजोर बना दिया है। भारत को ही जास्ती दुख मिलता है, सबसे कर्जा ले रहे हैं। भारत बिल्कुल पुराना हो गया है, जो बिल्कुल साहूकार था उनको बहुत बैगर बनना है। फिर बैगर से प्रिंस। बाबा कहते हैं शरीर के भान से भी दूर खाली हो जाओ, तुम्हारा यहाँ कुछ भी नहीं, तो तुमको बहुत बैगर बनना पड़े।